जय जय जगन्नाथ नमस्कार सकाळ खबर ओम न्यूज 24 आपण मानक जनाऊँच हार्दिक अभिनंदन आसतु देश विदेश किसी गुरुत्वपूर्ण घटना पर नजर पकड़ा पूर्व लघुचाप जनित वर्षा ओडिशा उपरे कौन रही यार प्रभाव लगाण वर्षा फल केउठी बन्या परिस्थिति सृष्टि होता बेले केउठी वर्तमान आंठुए आंठुए पानीर लोक मैंने यातायात करुँच ये दृश्य आमे देखौछु ओडिशा रे ये स्पेशल दृश्य लगाण वर्षा फल एवं पुणी 9 तारिख रे आसुची बड़ लघुचाप को नहीं सरकार तरफ ओडिशा पुरे कौन रहिबो वर्तमान मेसेज कौन रहिबो एवं किपरि भाव में सचेतन करिवे सरकार एवं किपरि बारंबार लघुचाप फल वर्तमान समुद्र अशांत होता जुगरू सरकार कौन रहिबो यार जोरदार प्रस्तुति आसतु पूरा वीडियो पर टिके नजर रखिबा। दर्शक बंधु वर्तमान उत्तर पश्चिम आरब सागर उपरे सक्रिय थिबा घूर्णिझड़ शक्ति किंतु गत 6 घंटार 70 किलोमीटर बेगरे पश्चिम दक्षिण पश्चिम आड़क गति करुच्ची। आज सकाळु सकाळु घूर्णिझड़टी उत्तर पश्चिम एवं संलग्न पश्चिम केंद्रीय अरब सागर रे केंद्रीभूत हेउथिला। पाणीपाग विभाग कहिछि जे घूर्णिझड़ एबे भी सक्रिय अछि। एही सक्रिय फल वर्तमान ओमान एवं भारत उपरे यार प्रभाव पई उपकूल सतर्कता जारी मध्य कर जाइछि। दर्शक बंधु किंतु अरब सागर सृष्टि बात्यार ना पाणीपाग विज्ञान क्षेत्र में शक्ति रखिछि। किंतु आज जो भली अपडेट खबर सामना को आसुछि दर्शक बंधु जो भली भाव में एक दिन सृष्टि होता घूर्णिझड़ नाम श्रीलंका रही झड़ जो महाराष्ट्र एवं विदर्भ जिले में एक प्रबल वर्षा आरंभ होइछि। या सहित पूर्व गुजरात पाणीपाग विभाग पक्षरु सतर्क सूचना मध्य जारी करा जाइछि। पाणीपाग विभाग करिछि से बात्या शक्ति पूर्व उपकूल राज्य ओडिशा को प्रभावित करिवार किंतु संभावना अछि। यह झड़ को दृष्टि रखी गुजरात एवं महाराष्ट्र उपकूलवर्ती अंचल में मत्स्यजीव को सतर्क जीवा भीतर को न जावाई परामर्श देइछि आंचलिक पाणीपाग विज्ञान केन्द्र। दर्शक बंधु आमे कहि रखुछु ओडिशा रे लगातार भाव में लघुचाप सृष्टि होछि। दर्शक बंधु आमे आपण को जो विजुअल देखौछु संध्यार किछि दृश्य ये संध्यार दृश्य किछि सकाळर दृश्य मध्य आमे पाखरे देखिबा को मिलिथिला। किंतु एभली भाव में जो परिस्थिति सृष्टि होइछि ता निश्चित भाव में आमे कहि परिबा यह पुणी 9 तारिख रु आउ एक लघुचाप संभावना अधिक रही। किंतु राज्य उपरे आउ एक लघुचाप संभावना अक्टोबर 7 रे घूर्णिझड़ सृष्टि नहीं आकलन करिछि पाणीपाग विज्ञान। किंतु घूर्णिझड़ प्रभाव में 7 रु 12 तारिख जाए प्रबल वर्षा लगी रहे बोली आकलन करिछि पाणीपाग विज्ञान केन्द्र। बंगोपसागर सृष्टि होबार संभावना थिबा बेले विशेषकर उत्तर उपकूल ओडिशा रे मध्य यह प्रभाव निश्चित भाव में पड़िबो एवं लघुचाप जनित वर्षा रे वर्षमान रही पवनर बेग। এই पवनर बेगरे किपरि रही देखंतु दृश्य এই दृश्य हेउछि प्रत्येक जिले में आमे स्पेसिफिक जिला को आमे संग्रह करिछु न्यूज माध्यम रे आमे आपण मानको देखौछु ये भद्रकर किछि दृश्य जो दृश्य पवनर ताले ताले वर्षा मध्य गाजुची एवं तुहाकु तुहा वर्षा मध्य ओडिशा परे लागी रही। सेपटे 9 तारिखर बेलू उत्तर बंगोपसागर रे आउ एक लघुचाप संभाव को नहीं भारतीय पाणीपाग विभाग आकलन करिछि। 7 बेलू बंगोपसागर रे घूर्णिझड़ एवं लघुचाप सृष्टिर संभावना रही। ये जो दर्शक बंधु आमे जो विजुअल आमे आपण मानकु जो देखौछु संध्यारे वर्तमान आकाश मेघाच्छन्न रही। आज जदि आमे देखिबा सकाळु सकाळु प्रबल वर्षा सहित मेघाच्छन्न रही एवं तुहाकु तुहा वर्षा मध्य जारी रहउथबार दृश्य आमे सकाळ किछि दृश्य आमे आपण मानकु देखौछु। आपण सचेतन रुहंतु कारण 9 रु 13 तारिख पर्यंत ओडिशा रे प्रबल वर्षा बोली आकु आकलन करिछि पाणीपाग विज्ञान केन्द्र। किंतु यह प्रभाव रे 7 रु वर्षा हेबार संभावना अधिक थिबारु विभाग पक्षरु मध्य सतर्क सूचना जारी करिछि। राज्य रे
आज मेघुआ पाग सह हाल्का वर्षा लगी रुथुवारे आसंता 4 दिन पर्यंत ओडिशा रे प्रबल वर्षीय बोली आकलन करिछि पाणीपाग विभाग बा पूर्वानुमान करिछि आंचलिक पाणीपाग विज्ञान केन्द्र। देखंतु किपरि भाबरे वर्षा तुहाकु तुहा वर्षा जो एजबेस्ट उपरे पानीर किपरि प्रभाव रही एठू चित्र स्पष्ट बारी होउछि निश्चित भाबरे ओडिशा रे लागी रही तुहाकु तुहा वर्षा। ए वर्षा को नहीं वर्तमान अपडेट खबर सामना को नहीं पाणीपाग विभाग केन्द्र 9 तारिख में लघुचापटी सृष्टि होता फल ओडिशार प्रत्येक जिला भद्रक बालेश्वर कटक पुरी गंजाम गजपति रायगड़ा गजपति गंजाम गजपति जगतसिंहपुर केन्द्रापड़ा कटक अनुगुल ढेंकानाल जाजपुर भद्रक बालेश्वर मयूरभंज केन्दुझर देवगढ़ संबलपुर बरगढ़ सुंदरगढ़ झारसुगुड़ा को मन्य वर्णन कर आसंता काली समान जिला को येलो वार्निंग जारी करिछि आंचलिक पाणीपाग विज्ञान केन्द्र। दृश्य देखंतु किपरि रही पवनर बेग এই পবনের বেগরে তুহাকু তুহা বর্ষা সহিত আপন দেখন্তু যাতায়াত রাস্তায় কিপরি বর্ষা ছেচুছে আপন মানে টিকে এই চিত্ররু দেখি নিয়ন্তু দর্শক বন্ধু যেভাবে ভাবে লোক মানে এতে জোরে বর্ষা হচ্ছে গাড়ি মোটর রাস্তায় রক্ষি মধ্য লোক মানে যাই পারু নাহান্তি কারণ তুহাকু তুহা বর্ষা সহিত বিজুଳି ঘড়ঘড়ি সহিত বর্ষা মধ্য ওড়িশা উপরে লাগি রয়েছে। তেণু 9 তারিখে लघुचापी 9 तारिख में अक्टोबर 9 रे पुणी एक बंगोपसागर लघुचाप सृष्टि होता फल तारी प्रभाव में 7 तारिख कतरू आरंभ हो पुणी वर्षा पुणी भिजिब सारा ओडिशा। किंतु आमे जो विजुअल आमे आपण मानक जो देखु ये पूर्व जो लघुचापटी सृष्टि होता ताहा मध्य सक्रिय वर्तमान अच्छी से लगी वर्षा मध्य जोर धरी तुहाकु तुहा वर्षा सांग को बिजुली घड़घड़ी सहित वर्षा मध्य जारी रही। दर्शक बंधु आमे कही रखुचु किपरि भाबरे वर्षार बेहाल पश्चिमबंग मध्य बेहाल परिस्थिति अनुभव करिछि सेथि मध्यरु वर्षा रे जो भली तांडव लीला रही सबु राज्य रे लगातार भाव में वर्षा मध्य रही वर्षा रे बेहाल पश्चिमबंग रे भांगी पड़िला पोलो एवं 6 जनकर मृत्यु मध्य खबर आसी हस्तगत होइछि। पश्चिम रे प्रबल वर्षा जो व्यापक क्षयक्षति मध्य होइछि किंतु दार्जिलिंग जिलार मिरिकरे भूस्खलन जो अति कम रे 6 जनकर मृत्यु मध्य होइछि। जिलार सहर वर्तमान जो पर्यटनस्थली सीरीज एवं जो भली रही ताकू मध्य बारण करा जाइछि एवं कौनसी एभली भाव में स्थानीय प्रशासन एवं विपर्यय परिचालन दल उद्धार रिलीफ कार्य आरंभ करछथि किंतु वर्षा लगातार भाव में जो वर्षा रोचे अनेक जिलार मध्य भूस्खलन मध्य होबार मध्य संभावना रही तेणु पश्चिम बंगरे जो भाव में बन्या परिस्थिति सृष्टि होची लगाण वर्षा मध्य होइछि। जातीय राजपथ 110 रे अवस्थित हुसैन खोलारे मध्य प्रबल वर्षा जो भूस्खलन होइतिला बोली माने स्पष्ट चित्र बारी होची। किछि दृश्य आमे आपण मानक पाखरे रखुचु ये दृश्य देखंतु टिके लक्ष्य कर दियंतु दर्शक बंधु किपरि भाव में वर्षा रही ओडिशा उपरे जदि आमे कहिबा रेड वार्निंग मध्य किछि जिला को मध्य जारी करिछि आंचलिक पाणीपाग विज्ञान केन्द्र। आज जदि आमे सकाळ सकाळ आमे जदि कहिबा लगाण वर्षा ओडिशा पर लागि रुतुआ बेले लोक मानकु किपरि निरापद स्थान को निया जिवो सेथि पई सरकार प्रत्येक जिलापाल मानक चिठी करिसंती सबु बेले अलर्टमेंट रहिबा पई मध्य निर्देश दि जाइछि कारण ये जो लघुचाप जनित वर्षा रे वर्तमान बेहाल परिस्थिति सृष्टि होची सारा ओडिशा रे 30टा जिला मध्य केउठी रेड वार्निंग जारी करा जाइछि कोउठी येलो वार्निंग जारी करा जाइछि सेथि मध्यरु समस्त को हुशियार रहिबा पई बा सचेतन रहिबा पई मध्य अनुरोध करछि एसआरसी बा पाणीपाग विज्ञान केन्द्र। पाणीपाग विज्ञान केन्द्र कहिबा अनुसार वर्तमान ओडिशा रे आहुरी पाखापाखि 9 रु 13 तारिख पर्यंत वर्षा लगी रहिबो पवन ता सहित रहिबो बिजुली घड़घड़ी सहित वर्षा मध्य प्रबल मात्रा रे हबो बोली आगो आकलन करिछि आंचलिक पाणीपाग विज्ञान केन्द्र एवं समस्त को सचेतन रहिबा पई अनुरोध।